नूतन सुंदर ओडिया वीडियो देखिया पाई सब्सक्राइब करंतु आम चैनल जानिबा कथा को एवं समस्त वीडियो नोटिफिकेशन पाइबा पाई ऑल नोटिफिकेशन बेल उपरे क्लिक करंतु। बंधुगण शीत दिन रे समस्त को काश ठंडा ज्वर होता है। शोइला बेले आमको अधिक काश होता है। छोट पिला मानंकु काश हेले अधिक कष्ट होता है। पिला मानंकु काश हेला बेले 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 कफ पड़ी था। जदि आपण को शोइला बेले काश हेउछि तेबे आपण एही उपायटी को निहाती प्रयोग करंतु। एथिपाई आपण को आवश्यक पड़िबो गोटे भिक्स पेपर रब जहा कि बाजार आपण को बहुत सहज रे मिल जिवो। आपण माने जानती ठंडा काश हेले भिक्स पेपर रब छाती और गला रे लगाती। राति रे सोइबा पूर्वरु भिक्स पाद तळे रे और पाद आंगुली रे लगांतु और एहा को भलो भाबे मसाज करंतु। डाक्तर कहवा अनुसार आमको ठंडा अधिक पादरू ही होता है। यह को लगाइले पाद गरम हुए और काश जल्दी छाड़ी जाए। पाद गरम रहिले आमको काश होई न थाए। भिक्स लगाई सारिला परे गोटे सॉक्स नहीं पादरे पिंधाई दियंतु। 2 ରୁ 3 मिनिट पर देखिबे पाद गरम होई जाइथिबो। आपणकर काश कमी जिवो और आराम मध्य लागिबो। जदि बहुत काश हेउथबो तेबे अधिक भिक्स लगाइबा उचित। यह एक बहुत सहज उपाय बंधुगण। एही उपायटी आपण माने निहाती प्रयोग करंतु। जदि वीडियोटी किछि जानिबा को पाइले ताले कमेंट करी निहाती जणातु। वीडियोटी को लाइक और निज प्रियजन मानक सह शेयर करबा को जमारी भी भूलंतु नाही। तेबे बंधुगण आज पई एतिकी पुणी देखा हबो नूतन सुंदर अध्याय सह। धन्यवाद।